अगर भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में आ गई है, जहां जहां झुग्गियां बसी हुई हैं, इनकी नजर आपकी जमीनों के ऊपर है। ये 1 साल में दिल्ली की सारी झुग्गियां तोड़ देंगे। चुनाव के पहले मैंने वीडियो जारी करके बोला था, मैंने कहा था गलती से भी इनको वोट मत दे देना, इनकी नजर आपकी जमीन के ऊपर है। अगर आपने इनको वोट दे दिया तो ये 1 साल के अंदर आपकी झुग्गियां तोड़ देंगे। मैंने तो कहा था 1 साल में तोड़ेंगे, मेरे को ये क्या पता था 5 महीने के अंदर ये पूरी दिल्ली का बेड़ा गर्क कर देंगे। दोस्तों हम गए, छोटे छोटे बच्चे लेके आए, दूल्हा लेके आए, बर्तन दूध के भेजा, बच्चे को पाला, पूरा घर बनाया, तो जिंदगी काटा। अभी बाकी जिंदगी तो काटने रह बेटा है, क्या करूँ। तो अब तो सोचा मैं जी कहाँ